हेलो फ्रेंड्स, आज मेरी आने वाली हिंदी फीचर फिल्म लाइफ ऑन रोड का फॉली होने वाला है। तो जो फिल्म लाइन से जुड़े हुए लोग हैं, जो फिल्म मेकर हैं, उन्हें पता होता है कि फॉली क्या होता है। और जो फिल्म लाइन से नहीं जुड़े हुए हैं उन्हें बता दो कि फॉली एक साउंड इफ़ेक्ट है, जो कि जैसे हम बर्तन धोते हैं तो उससे जो साउंड निकलता है, पानी का बॉटल खोल के उसे पीते हैं उसका जो साउंड आता है बॉटल खोलने का, बैग उठाने का, किसी को टच करने का, तो ये सब जो साउंड इफ़ेक्ट होता है उसे हम लाइव स्टूडियो में रिकॉर्ड करते हैं। तो आप सबको दिखाता हूँ कि ये लाइव रिकॉर्डिंग कैसे होती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गोविंद मिश्रा और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो सीधा चलते हैं रिकॉर्डिंग रूम में और आपको दिखाता हूँ कि लाइव फॉली कैसे होता है। फावड़ा से जब हम ज़मीन खोदते हैं तो ये उसका साउंड इफ़ेक्ट है। ये लंच बॉक्स ओपन करने का साउंड इफ़ेक्ट है। टिफिन का दे। हाँ। ये पानी से भरा लोटा जब हम ज़मीन पे डालते हैं उसका, और हम लंच बॉक्स बंद करते हैं उसका इफ़ेक्ट है। घास से हम कुछ बुनते हैं, ये उसका साउंड इफ़ेक्ट है। ये बैग उठाने और उसे कहीं रखने का साउंड इफ़ेक्ट है। तो आप सबने देखा कि लाइव फॉली कैसे होता है, और ये बहुत ही क्रिएटिव काम है, और इसके जो आर्टिस्ट होते हैं वो बहुत ही क्रिएटिव होते हैं। एक एक फिल्म की फॉली करने के लिए वो काफ़ी चार्ज करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।